पाकिस्तान के शहर झंग से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्तों, बाबा जी आज इमरान खान का प्यारा स्टैचू बना रहे हैं, जिसमें वह सबसे पहले लकड़ी को तराश कर स्टैचू बनाते हैं। उसके बाद ग्राइंडर की मदद से स्टैचू को पॉलिश करते हैं, फिर सैंड पेपर से इसकी फाइनल पॉलिशिंग करते हैं, जो बहुत ही खूबसूरत दिखता है। और आखिर में बाबा जी ब्रश से इसकी सफाई करते हैं और इस तरह इमरान खान का स्टैचू बन जाता है। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि अगला मूर्ति किसका हो।